Hello friend, myself Rajesh from Universal Public School, Shahjahani Aurad. In last class, we study the practice set or exercise 1.2. Now, today we start properties of multiplication of integers. Right? What is integers? The whole numbers along with negative numbers are called integers. Right? So, integers mein negative number bhi rahenge, zero rahenge aur positive नंबर भी रहेंगे, राइट। तो नेक्स्ट इज प्रॉपर्टीज ऑफ मल्टीप्लिकेशन ऑफ इंटीजर्स, राइट। तो इन दैट The first property is closure property, right? हमने ये property addition भी पढ़े सो है, right? तो देखो closure property क्या है? The product of two integers is always an integer, and so integers are closed under मल्टीप्लीकेशन। तो लिखो आप द प्रोडक्ट मीन्स मल्टीप्लीकेशन करना है, राइट। द प्रोडक्ट ऑफ टू इंटीजर्स द प्रोडक्ट ऑफ टू इंटीजर इज ऑलवेज and integers, right? तो देखो if for any two integers a and b, then a into b से हम मल्टीप्लीकेशन भी कहते हैं और प्रोडक्ट कहते हैं। a into b is always an integer, right? फॉर एग्जाम्पल सी ए इज इक्वल टू टू एंड b इज इक्वल टू -3, देन द प्रोडक्ट ऑफ दीज टू नंबर, देखो 2 into -3, राइट। तो देखो प्लस इंटू माइनस तो माइनस हो गए, 2 3 6, अगेन 6 इज अ इंटीजर, राइट। तो इंटीजर में प्लस नंबर भी आएंगे, माइनस नंबर भी आएंगे और जीरो भी आएंगे। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी इज क्लोजर प्रॉपर्टी, राइट। तो देखो तो आपको लिखना है यहां इंटीजर्स आर, तो यहां लिखो Integers are closed under इसके बाद therefore integers are closed under multiplication, right? This is the first property. तो addition में क्या है? ए प्लस बी, राइट, और ए माइनस बी भी हम लिख सकते हैं। तो ए इंटू बी, राइट, द प्रोडक्ट ऑफ एनी टू इंटीजर इज ऑलवेज एन इंटीजर। तो सी ए सेकेंड प्रॉपर्टी इज कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी इज क्लोजर प्रॉपर्टी, सेकेंड प्रॉपर्टी इज कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। सी हियर फॉर एनी टू इंटीजर्स ए एंड बी, देन ए इंटू बी इज इक्वल टू बी इंटू ए
is always an integer, right? For any two integers a and b is then a into b is equal to b into a, हमें equal करके दिखाना है. तो दोनों equal होने के बाद तो हमें लिखना है integers are commutative under multiplication, right? तो for example, see here, take any two integers, a is equal to 3 and b is equal to minus 4. तो first a part लिखेंगे, a into b, right? A is 3 and b is minus 4. Again plus into minus, minus होगा, 3 4s are 12, right? तो a into b होगा, b into a लीजिए. तो b is minus 4 into 3. Again minus into plus is minus 4 3s are 12. Therefore a into b is equal to b into a. देखो यहां minus 12 minus 12. Therefore integers are commutative under multiplication. आपको लिखना है, तो लिखो आप, therefore integers are commutative under multiplication, right? तो first property क्या है, closure property है. Second is commutative. Commutative property क्या है, a into b is equal to b into a, और RHS is equal to LHS हमें प्रूफ करके दिखाना है. नेक्स्ट थर्ड प्रॉपर्टी इज एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, राइट? तो फर्स्ट प्रॉपर्टी इज क्लोजर प्रॉपर्टी, सेकेंड प्रॉपर्टी इज कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी एंड थर्ड प्रॉपर्टी इज एसोसिएटिव प्रॉपर्टी. तो लिखो फॉर एनी थ्री इंटीजर्स a comma b and c, then a into b bracket into c is equal to a into bracket b into c. तो हमें LHS is equal to RHS proof करके दिखाना है, right? For any three integers, see here a, b, c is integer. You take any integers, right? तो देखो example, a is equal to 2, b is equal to minus 3 and c is equal to 4, right? तो first हम a part लेंगे, right? a into b into c, right? तो a is 2 into b is minus 3, तो minus रहने के बाद उसे bracket में लीजिए into 4, right? तो 2 का sign क्या है, plus है, plus into minus, minus 3 2s are 6, right? 6 into 4, तो minus 6 into 4, right? तो minus into plus is minus 6 4s are 24, right? तो see here, तो 2 का कोई भी sign नहीं दिए, तो ये plus होगा, right? तो plus into minus, minus 2 3s are 6 into 4, bracket से बाहर निकालने के बाद minus 6 होगा into 4, minus into plus is minus 6 4s are 24, next. तो ये पार्ट ले लिया हम, a into b into c, right? तो a is 2 into bracket, b is minus 3 into 4, तो 2 into minus into plus is minus 3 4 is 12, again plus into minus, minus 12 2 is 24, therefore RHS is equal to LHS. See here, तो
दिस प्रॉपर्टी इज सेटिस्फाइड, राइट। तो RHS इज इक्वल टू LHS लिखो आप, उसके बाद लिखो इंटीजर्स आर एसोसिएटिव अंडर मल्टीप्लिकेशन बोल के लिखना है, ओके आप लिखो, राइट। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी इज क्लोजर प्रॉपर्टी, सेकंड प्रॉपर्टी इज कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, एंड थर्ड प्रॉपर्टी इज एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। तो सी हियर नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। तो एडिटिव आइडेंटिटी क्या थी हमारी? तो देखो एडिटिव आइडेंटिटी जीरो था, राइट। इफ वी एड टू एनी नंबर जीरो देन वी गेट द सेम नंबर, तो इसमें भी सेम वैसा ही है। तो हम कौन से भी नंबर को एक नंबर से मल्टीप्लाई करने के बाद वही नंबर आना चाहिए, तो क्या आएगा? वन आएगा। वन से आप कौन से भी नंबर को आप मल्टीप्लाई करो तो वही नंबर आएगा, राइट। तो लिखो आप फॉर एनी इंटीजर, फॉर एनी इंटीजर, फॉर एनी इंटीजर्स ए वी हैव ए इंटू वन इज इक्वल टू वन इंटू ए इज इक्वल टू ए। तो हमें ये प्रूफ करके दिखाना है। इस कार्ड दे मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, राइट। वन इज अ मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी ऑफ फिट नंबर, राइट। फॉर एग्जाम्पल सी हियर ए इज इक्वल टू -3, देन ए इंटू वन इज इक्वल टू वन इंटू ए इज इक्वल टू ए आना चाहिए हमें, राइट। तो देखो पुट द वैल्यू ऑफ ए इज -3 इंटू वन इज इक्वल टू वन इंटू -3। तो देखो माइनस इंटू प्लस इज -3, वन जा थ्री, प्लस इंटू माइनस माइनस वन, थ्री जा थ्री। देखो LHS इज इक्वल टू RHS, तो आपको लिखना है तो लिखो यहां लिखो द मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी ऑफ एन इंटीजर इज इक्वल टू वन। तो एडिशन में जीरो होगा, मल्टीप्लिकेशन में वन होगा, ओके। नेक्स्ट फिफ्थ प्रॉपर्टी सी है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, सी है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। फॉर एनी थ्री इंटीजर्स, फॉर एनी थ्री इंटीजर्स ए बी एंड सी, देन वी हैव We have A into B plus C। तो देखो A से multiply करो bracket में, तो क्या होगा A into B, तो A से multiply करो A into B plus A into C, और A into B minus C रहा तो A into B minus A into C। This is the distributive property of an integer. For example, see here, A is equal to 2, B is equal to -3, and C is equal to again 2. Right? तो देखो, तो first हम plus का लें, तो उसमें से first, तो देखो, A is 2 into -3 plus 2. देखो यहां, राइट, टू इंटू -3, तो फर्स्ट टू इंटू -3, तो प्लस है, प्लस लिखो टू इंटू टू, राइट। तो देखो
प्लस इंटू माइनस, माइनस टू थ्री जा सिक्स, प्लस टू टू जा फोर. इफ टू नंबर्स हैव डिफरेंट साइन देन सब्ट्रैक्ट इट. तो माइनस सिक्स है प्लस फोर है, तो जो बड़ा नंबर है उसका साइन हमें लिखना है. तो माइनस टू इज द आंसर. तो आप इसे आप चेंज करके भी लिख सकते हैं या तो डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते. मैं देखो डायरेक्ट सॉल्व करके दिखाता हूं. बी प्लस सी है राइट, तो ए इज टू, बी इज माइनस थ्री एंड सी इज प्लस टू. तो टू ए टू सी है, तो ब्रैकेट में देखो माइनस थ्री प्लस टू है राइट. इफ टू नंबर्स हैव डिफरेंट साइन देन सब्ट्रैक्ट इट, और उसमें जो बड़ा नंबर होगा उसका साइन लिखना है हमें. तो माइनस थ्री प्लस टू है, तो थ्री माइनस टू इज वन, तो वन का साइन क्या है माइनस है, तो माइनस वन. तो प्लस इंटू माइनस, माइनस टू वन जा टू राइट. तो दिस इज डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी. तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या है, ए इंटू ब्रैकेट बी प्लस सी इज इक्वल टू ए इंटू बी प्लस ए इंटू सी. तो माइनस में रहा तो a into b माइनस a into c राइट. तो फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या है हमारी, क्लोजर प्रॉपर्टी है. क्लोजर प्रॉपर्टी क्या है, a into b is always an integer. तो सेकेंड प्रॉपर्टी क्या है, कमोटेटिव प्रॉपर्टी है राइट. तो फर्स्ट क्लोजर प्रॉपर्टी होने के बाद सेकेंड इज कमोटेटिव प्रॉपर्टी है. कमोटेटिव प्रॉपर्टी क्या है, a into b is equal to b into a. तो उसे 3 into 2 is equal to 2 into 3 करो, 6 6 ही होगा आंसर. नेक्स्ट एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या है, ए इंटू ब्रैकेट बी इंटू सी प्लस इज इक्वल टू ए इंटू बी ब्रैकेट ए इंटू सी है राइट. नेक्स्ट आइडेंटिटी, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी. तो मल्टीप्लिकेशन में वन है और एडिशन में जीरो है. नेक्स्ट डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या है, ए इंटू बी प्लस सी इज इक्वल टू ए इंटू बी प्लस ए इंटू सी राइट. तो प्रॉपर्टी को आप वंस अगेन रीड करो और हर एक उसमें से एक एक प्रॉब्लम आप बनाओ तो आपको समझ में आ गया. ओके, नेक्स्ट वी गो टू एक्सरसाइज 1.3. तो एक्सरसाइज 1.3 राइट. तो इन दैट फर्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, यूजिंग द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, यूजिंग द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी इवैल्यूएट द फॉलोइंग, इवैल्यूएट राइट. तो फर्स्ट आपको डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी मालूम होना चाहिए. तो मैं फर्स्ट आपको दोनों डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लिखूंगा, ए इंटू बी प्लस सी राइट. तो मैंने अभी बताया है आपको डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी राइट. तो सी है ए इंटू बी, ए इंटू ब्रैकेट बी प्लस सी इज इक्वल टू a into b plus a into c, और माइनस करने के बाद a into b minus c is equal to a into b minus a into c. तो फुल फॉर्म में देने के बाद आपको शॉर्ट फॉर्म में लिखना आना चाहिए, और शॉर्ट फॉर्म में देने के बाद फुल फॉर्म में आपको लिखने को आना चाहिए. तो c है यूजिंग द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी इवैल्यूएट द फॉलोइंग. तो फर्स्ट ये दोनों आप लिखो. नेक्स्ट सी अ फर्स्ट क्वेश्चन, वन द गिवन 251 इंटू 38 प्लस 251 इंटू 2. तो देखो तो 251 इन दोनों में कॉमन है. तो देखो यहां भी a इंटू बी ए इंटू सी है, तो a a कॉमन है राइट. तो a कॉमन है, तो इन दोनों में से हमें 251 कॉमन निकालो. तो इसको आपको लिखना है तो लिखो a इंटू बी प्लस
ए इंटू सी है, तो इसे हम शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे, राइट। तो 251 इज कॉमन इंटू, तो देखो इसमें से 251 हम बाहर निकाले तो रिमेन्स कितना 38 ओनली, राइट। तो प्लस प्लस 2, राइट, 251 इंटू 38 प्लस 2, और इसे मल्टीप्लाई करो सेम होगा, राइट। तो देखो ए इंटू बी प्लस सी, बी प्लस सी, तो क्या होगा ए इंटू बी, ए इंटू बी प्लस ए इंटू सी। तो देखो 251 इंटू 40, राइट, तो मल्टीप्लाई करो, राइट, 251 इंटू 40, तो 4 वन जा तो 0 को 0, 4 वन जा 4, 20 कैरी 2, 8 प्लस 10, राइट। तो दिस इज द आंसर। तो आपको ऐसे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज करके आपको रिमेनिंग प्रॉब्लम सॉल्व करना है। सेकेंड क्वेश्चन सी है, द गिवन -464 into 56 plus -464 into 4, right? So see here again, this is a into b plus a into c. तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं? तो इन दोनों में a कॉमन है, a into b plus c करेंगे, तो उसे भी हमको सेम लिखो, राइट। तो देखो सी है, तो -464 इज कॉमन इंटू, राइट, तो a इंटू बी प्लस सी, बी मीन्स 56 प्लस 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 4, 56 प्लस 4 a into b plus b into a, right? तो इन दोनों में से -464 into common लिए सो है, तो remaining 56 plus 4, right? तो -464 into 60, तो इन दोनों को सॉल्व करो आप, तो मल्टीप्लाई करो, तो आंसर इज -278 जीरो -27,840 आंसर आता है। आप कैलकुलेशन करके देखो, सेम आंसर आता है, राइट। तो नेक्स्ट सी है फिफ्थ क्वेश्चन। तो फिफ्थ क्वेश्चन देखो माइनस में दिया सो है 725 into 78 minus 725 into 8। तो देखो हमारे पास क्या है, राइट, फॉर्मूला देखो a into b minus b into a होने के बाद हम कैसे लिख सकते हैं इसे, तो a इंटू बी a इंटू सी, राइट, तो a कॉमन लेंगे हम, a इंटू बी माइनस सी, राइट, a इंटू बी माइनस a इंटू सी। तो इसमें देखो दिस इज a, दिस इज b, दिस इज a, दिस इज c, राइट, तो कॉमन लीजिए, तो यहां से माइनस सेम रखो, ओनली प्लस लेना है, तो प्लस 725 इज कॉमन, राइट, तो यहां इंटू 78, तो यहां माइनस 8, तो 725 इंटू 70 होगा, राइट, तो 725 इंटू 70, राइट। आप कैलकुलेशन करके देखो तो कितना आता है आंसर, 50750 इज द आंसर, राइट। तो आप करके देखो
यही आएगा आंसर, राइट। तो रिमेनिंग प्रॉब्लम आप सॉल्व करो, इफ एनी डाउट इन फर्स्ट क्वेश्चन देन आस्क इन व्हाट्सएप। सी हियर सेकंड क्वेश्चन द गिवन, सी हियर द गिवन विदाउट एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन फाइंड द फॉलोइंग प्रोडक्ट यूज ए प्रॉपर्टी। तो हमें क्या करना है, प्रॉपर्टी यूज करके प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, राइट। तो फाइव प्रॉपर्टीज है हमारे पास, तो उसमें से एक प्रॉपर्टी यूज करके हमें क्या करना है, इसका प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है। तो देखो, आई विल यूज सी हियर 8 4 2 8 2। तो 102 को हम कैसे लिख सकते हैं, तो 100 प्लस 2, राइट। तो देखो, ए इंटू बी प्लस सी, तो कौन सी प्रॉपर्टी है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी आप लिखो यहां, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। देयरफॉर बाय डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, राइट। तो हम इसे देखो, -842 into 100 plus -842 into 2। तो इसे हम कैसे लिख सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी देखो, a इंटू बी प्लस सी इज इक्वल टू a इंटू बी प्लस a इंटू सी। यूजिंग दिस प्रॉपर्टी आई विल राइट हियर, राइट। तो a बोले तो -842 है, इंटू बी इज 100 प्लस, तो देखो प्लस है, a इज अगेन -842 इंटू सी इज 2, राइट। तो इसे हम देखो, -842 into 100 = 0 प्लस -2 2 4 2 4 8, अगेन 2 8 16, राइट। तो उसे ऐड करो, ऐड करने के बाद देखो कितना आता आंसर, -85,884 आता है, राइट। आप प्लस करके देखो उतना ही आएगा आंसर। तो देखो यहां दोनों प्लस क्यों किए हैं, देखो माइनस, तो प्लस इनटू माइनस, माइनस ही होता है। इफ टू नंबर्स हैव सेम साइन देन ऐड इट, राइट। और जो सेम साइन रहेगा वही साइन लिखना, 85,884 इज द आंसर, राइट। तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी यूज करके हमने इसे सॉल्व किया है। सी हियर नेक्स्ट क्वेश्चन, तो सेकंड क्वेश्चन सेम है, मैं थर्ड क्वेश्चन बताऊंगा आपको, राइट। सेकंड में थर्ड क्वेश्चन, राइट। तो 48 into 98 है, राइट। तो देखो इसे हम कैसे लिख सकते हैं, 48 into, तो 98 को कैसे लिख सकते हैं हम, 100 minus 2, तो 100 minus 2 is 98। देयरफॉर बाय डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी सी है, तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या है, a इंटू बी माइनस सी इज इक्वल टू a इंटू बी माइनस a इंटू सी। यूजिंग दिस प्रॉपर्टी वी विल सॉल्व इट, राइट। तो देखो, a इज 48 इंटू बी इज 100 माइनस 2, तो c इज माइनस 2, तो 48 into 100 माइनस 48 into 2, तो 48 into 100 is 4,800 माइनस 48 into 2 is, सी 8 2 16, कैरी 1 4 2 8 प्लस 1 96, तो 4,800 माइनस 96 कितना होता है, देखो देखिए आप आंसर लिखो। तो थर्ड आंसर इज, तो कितना होता है देखो, देखो आप लिखो, और सी है 48,
96, राइट। तो देखो माइनस करना है तो यहाँ जीरो है तो कैरी वन 10, 10 माइनस 6 इज 4, अगेन 9 माइनस 9 इज 0, 7 दिस इज 4, तो 4 7 0 4, दिस इज द आंसर्स, राइट। तो ऐसे आपको सॉल्व करना है। तो रिमेनिंग प्रॉब्लम आप होमवर्क में कीजिए। तो इसमें से एक्सरसाइज 1.3 में 1-2 क्वेश्चन में जितनी भी रिमेनिंग से आप कीजिए। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन से हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। ओके, थैंक यू एंड डू होमवर्क।